Unacademy. Let's crack it. गाइस नीट 21 का पेपर हो चुका है और बहुत से जो बच्चे अपने स्कोर से सेटिस्फाइड नहीं है जिसकी वजह से वो ड्रॉप ले रहे हैं। बट आपको घबराने की बात नहीं है। अनअकैडमी आपके लिए लाया एक स्पेशल प्राइस वीक जिसमें आपको मिलेगा 20% ऑफ। अब ये कैसे मिलेगा? तो 10% नॉर्मली जो आप मेरा कोड लगाते हो और 10% आपको ऑटोमेटिकली मिल रहा है। और इसी के साथ साथ जितने भी आपने क्रेडिट्स अर्न किए स्पेशल क्लास से वो भी अप्लाई होगा, जिससे कि आपका पैसा और भी कम हो जाएगा और अफोर्डेबल प्राइस में अपनी तैयारी कर सकते हैं नीट 22 के लिए। तो जल्दी से जाइए और नीट 22 के लिए आप लोग सब्सक्राइब कीजिए। और ये प्राइस वीक सिर्फ 10 तारीख से लेकर 17 तारीख तक है। इसके बाद ये ऑफ़र वैलिड नहीं होगा, तो 10 से 17 के बीच में आप लोग ज़रूर से सब्सक्रिप्शन लीजिए। सारी इन्फॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। थैंक यू। लेट्स